जी होता है। हाँ, उससे हमने अपने डिज़ाइन लोगों किए थे। इंजन कंट्रोल यूनिट व्हीकल इलेक्ट्रॉनिक्स जितनी भी है ना, उससे थोड़ा मॉडिफिकेशन करें तो गियर 1 होता है। हमारे सीडी का लगा के ये सारा एक पेंट लगा देता है या कोई अगर इतना टाइट होता है तो आपको देखिए टाइटिंग वाइब्रेशन बहुत होते हैं, इसलिए ध्यान रखना है। कैसा वर्तमान क्षेत्र कैसा काम? पहले आप डीजल पे करते थे, कौन से हिस्से पे करते थे?